टननना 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 ऊधम। चिड़ी से वार्तालाप। चिड़ी चिड़ी तुम कहाँ चली? दाना लेने दूर में उड़ी। चिड़ी चिड़ी तुम रहती कहाँ हो? घोंसला जो पत्तों में छिपा हो। चिड़ी चिड़ी ये झुंड तुम्हारा कब लौटेगा? जब सूर्य सिमट क्षितिज में जा छिपेगा, तब पंख ओढ़ स्वप्न लोक में मैं चली जाऊंगी। उदित भानु से दीप्त नभ में ची ची कर फिर उड़ जाऊंगी। नटखट गिलहरी। बिल से निकली नन्ही गिल्लू। देखा उसने सोता ही कुल्लू। गिल्लू सूझी एक शरारत, पूंछ भिगाकर चली फटाफट। उल्लू के पास पूंछ झटक कर भागी उल्टा मटक मटक कर। उल्लू उठ बैठा घबराकर। देखा उसने आंख घुमाकर, नन्ही गिल्लू चहक रही थी, हंस हंस कर फुदक रही थी। समझ गया वह सारी कहानी, हंसकर बोला, ओ नटखट गिल्लू रानी, मुझ पर डालना अब मत पानी। शील सुमन। पंखुड़ियों का समूह हूं मैं, मेरे कई प्रकार। सुगंध का स्रोत हूं मैं, मेरे रंग हजार। पंछी आए मेरे पास, बोले मुझ में है कुछ खास। चींटी गाए सुर में राग, मधुमक्खी मांगे पराग। तितली मुझको नृत्य दिखाती, भंवरे गाएं गाना। मित्रों से भरे कुटुंब का ये मेरा ताना बाना। क्या आपने लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किया? कृपया करें। आपके सहयोग के लिए धन्यवाद।